Welcome to Radio Dwarka and welcome to our program Khas Mulakaat. As we celebrate our International Women's Day, Radio Dwarka salutes to the spirit of womanhood. Woman, the power to create, nurture and transform. The word woman signifies many things. She's a homemaker, teacher, mother, sister and lots of things. But today, the role of woman encompasses a professional also. She is taking stride in the corporate world. She is there in the armed forces and police. She walks tall with dignity and determination. Today, she has diverse hats to wear. Corporate lady can also be a mother. And it becomes very difficult. She has to cope with the pressure and stress. There are people who come for their rescue. Lahar Bhatnagar is one of them. Lahar conducts workshop for urban working women. She is a parenting coach, writer, author and blogger and also a speaker. She has written a book, 100 Ways to Be a Stress-Free Mom and Raise Happy Kids. She has many awards to her credit. Welcome Lahar to the show. Thank you Swati, thank you so much. I'm very glad to be here. You said you are a parenting coach. Yeah. How did you get interested in this career? Actually, the best answer to that would be that when I became a mom, I found myself struggling and grappling with everyday issues. So that made me actually very creative. So I'm from a neuroscience background. I've studied how the brain works, especially in children, and evolution, anthropology, all these things have been my areas of expertise. So I started using those nerdy ideas and applying them to my everyday mothering. And I found some really good results. And my friends who used to see me, they would say, ki Lahar, ye ideas aapke bade acche hain, humko to aap na ek book likh dijiye, aisa kariye, hum sab ki help ke liye ek book likh dijiye, because ye scientific hume knowledge nahi chahiye, ki aapke ideas science, kaun se science pe based hai, but iske jo practical outcomes hai, wo bade tagde hai. To us cheez se leke, maine ek book likhi. I'm talking about parenting coach as a career. This is a new career. It is definitely a new career, Swati. And but iske liye kuch professional aapko training leni padti hai ya koi bhi ban sakta hai? See, of course, it's always good to have a professional certificate. So apart from my everyday, jo main use karti hu parenting mein, my books and all, I got myself certified from Indian International Association of Coaches in US. So I'm a certified life coach now, specializing in parenting and super specializing in Indian urban parenting. Okay. But new age mothers, like they are aware, well read, sara kuch sochti hai ki sab kuch jaanti hai. Do they come to you for coaching, like bachcho ko kaise badhana, bada karna? What type of coaching? Yeah, so I'm my clients, and what literally type of queries? Queries, yeah. So my clients literally call me the Google of parenting. Okay. Because what happens is, see, of course you're right. Nowadays women are very tech savvy, especially jo mera area hai, urban women, they are very tech savvy. Answers unke paas hote hain. But ek baat bataiye Swati, jaise hame pata hai ki hame khush rehna hai, but kya hum hamesha khush reh paate hain? So sometimes you need a guide, a friend, a mentor who can just remind you ki jis din aapka bachcha paida hua tha aur apne usko haath mein liya tha, apne kya kya vaade kiye the. So Indian working women are of course very tech savvy, but they need this constant friend kyunki wo stress bhi bahut hai. Hamare mother se zyada stress aajkal hum log hain, because itne sare roles hum play kar rahe hain. To is sab stress mein unko ek friend chahiye hota hai, jo ki main banne ki koshish karti hu. Par wo kis type ke topics leke aapke paas aati hai? Like देखिए, सबसे इजी आप भी गेस कर पाएंगे, द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज स्क्रीन टाइम. स्क्रीन टाइम इज द बिगेस्ट वरी ऑफ ऑल मदर्स. फसी ईटिंग, हमारी मदर्स पांच बच्चों को खिला देती हैं, आजकल एक बच्चा नहीं खिलाया जाता हमसे, कोई खाना खाने को तैयार नहीं. तो ये सारे टॉपिक्स बहुत कॉमन है. और ये पता है स्वाति, सबसे रीअश्योरिंग यही होता है जब क्लाइंट्स मेरे पास आके मेरे को कहते हैं कि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, और मैं उनको कहूँ कि ये सब क्लाइंट्स की प्रॉब्लम है, उनको लगता है अच्छा सबके साथ हो रहा है, तो थोड़ा सा रीअश्योरिंग होता है. बट ये प्रॉब्लम्स, ये तीन चार कॉमन है जो हर मदर्स फेस करते हैं. पहले के जमाने में तो बच्चे अपने आप ही पल के बड़े हो जाते थे, हम देते जॉइंट फैमिली थी, कभी दादी ने हेल्प कर दी, कभी
आप देखते हैं न्यूक्लियर फैमिली के क्या अलग चैलेंजेस हैं मदर के. ऑफ कोर्स मेरा आई आल्सो वांट टू नो कि व्हाट डू यू थिंक, जॉइंट फैमिली में ज्यादा सिक्योर रहते हैं या न्यूक्लियर फैमिली में बच्चे सिक्योर या वेल डेवलप्ड? पर्सनल मेरा व्यू ये है कि द ब्रेकडाउन ऑफ जॉइंट फैमिली हैज बिकम वेरी बैड न्यूज फॉर पेरेंटिंग. तो वो बहुत बड़ा इशू है कि जॉइंट फैमिलीज आजकल कम है. बट जो प्रैक्टिकल इश्यूज हैं, लोगों को अपने यू नो होम टाउन छोड़ के आने पड़ रहे हैं जॉब्स के लिए या स्कूलिंग के लिए, तो न्यूक्लियर फैमिलीज हैं आजकल, तो चैलेंजेस भी बहुत हैं. तो यस, जॉइंट फैमिली में बच्चे ज्यादा सिक्योर रहते थे, उनको जो सब चाहिए था, प्ले चाहिए था, कजन्स होते थे, खेल लेते थे, शायद तब वो स्क्रीन ना भी देखें. मैंने ये भी देखा है आज की डेट में भी जो जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं वो बच्चे स्क्रीन कम देखते हैं क्योंकि वो कजन्स के साथ खेल लेते हैं, बट वो आजकल रेयर है. और न्यूक्लियर फैमिलीज में भी चैलेंजेस ज्यादा हैं, इसलिए मेरे को लगता है जो ये कोर जॉब है पेरेंटिंग कोच की, वो धीरे धीरे मेरे को लग रहा है आगे जाके काफी पॉपुलर प्रोफेशन बनने वाला है. परमार्थी को केवल 1 रुपए प्रतिदिन का आपका योगदान भी द्वारका को इस तरह साफ सुथरा और सुंदर बनाए रखने में काफी सहायक सिद्ध होगा. धन्यवाद. Shall we talk about your book now? आपने वो जो बुक लिखी है, क्या है बुक और उसमें से कुछ टिप्स हमारे साथ शेयर करिए. देखिए, मेरा एंटायर जो बुक है या जो मेरा पेरेंटिंग रिसोर्स है, इट्स कॉल्ड निर्वाणामा. बुक का नाम है 100 वेज टू बी अ स्ट्रेस फ्री मॉम एंड रेज हैप्पी किड्स. इट्स पब्लिश्ड बाय पेंगुइन हे हाउस. एंड मेरा बुक और मेरी जो आइडियोलॉजीज हैं वो सब एक निर्वाणा माँ करके मेरा पेरेंटिंग रिसोर्स है, विच बेसिकली मीन्स निर्वाणा माँ, हैप्पी स्ट्रेस फ्री मदर. तो वो पूरी आइडियोलॉजीज इसी पे. यस, दैट्स माय वेबसाइट nirvanamaa.in. तो मेरे बुक से भी जो टिप्स आपको मिलेंगे वो बेसिकली यही रिफ्लेक्ट करते हैं कि आज के जमाने के स्ट्रेस में आप कैसे नॉइज रिड्यूस करके एक हैप्पी मदर बन सकते हैं. और उसका सबसे सिंपल तरीका और जो मेरा फर्स्ट एंड मोस्ट ग्राउंड रूल सब क्लाइंट्स के लिए होता है मेरे लिए, कि गो बैक टू नेचर, ऑर्गेनिक पेरेंटिंग. आजकल हम बहुत सिंथेटिक पेरेंटिंग में चले गए हैं. जो ऑर्गेनिक चीजें हैं, एक्सप्लेन दिस. यस, सिंथेटिक पेरेंटिंग. यस, ऑर्गेनिक पेरेंटिंग. सो ऑर्गेनिक पेरेंटिंग इज नथिंग बट, जैसे आप कहते हैं ना, ऑर्गेनिक खाना खाना है हमें, जिसमें कोई पेस्टिसाइड ना हो, सिंथेटिक चीजें ना हो, नेचुरल हो. पेरेंटिंग भी सबसे नेचुरल चीज है ना. बट हम उसको ओवर कॉम्प्लिकेट हम लोगों ने ही किया है. तो मैं सबसे पहले तो ओवर इन्फॉर्मेशन हटाती हूँ लोगों की लाइफ से. हर चीज को आपको स्ट्रेस करने की जरूरत नहीं है. बच्चे के नर्सरी की कार्ड रिपोर्ट कार्ड में गोल्डन स्टार आया कि येलो स्टार आया, डज नॉट मैटर. अपने मटर्नल इंस्टिंक्ट जो कहते हैं, एक माँ की गट फीलिंग होती है, वो एक साइंटिफिक चीज है. वो कोई बॉलीवुड के लिए कोई ऐसा मंत्र नहीं है, इट्स अ साइंटिफिक थिंग. बट वो गट फीलिंग हमें सुनाई नहीं देती क्योंकि हमारे आसपास इतनी नॉइस है. तो आई जस्ट ट्राई कि पेरेंट्स नेचुरल मदरिंग की तरफ जाएं ताकि वो अपने गट से अपने आप आंसर्स पाए. तो इसलिए 12-16 सेटिंग के बाद पेरेंट्स को मेरी जरूरत भी नहीं है क्योंकि वो अपने गट से फिर काम करते हैं. तो ये थी ऑर्गेनिक पेरेंटिंग. आज की डेट में क्या हो रहा है, सिंथेटिक पेरेंटिंग. आप एडवाइस ले रहे हो अपने पेरेंट्स से, अपने इन लॉज से, जिनके उनके क्या, हमारे टाइम में स्क्रीन नहीं था, यूट्यूब नहीं था, तो हमें खुद ही नहीं पता कि हमारे बच्चे इतना यूट्यूब क्यों देखते हैं क्योंकि हमने भी नहीं देखा. तो हमारे माँ बाप या हमारे इन लॉज को क्या पता होगा कि वो क्यों देखते हैं. और एक्चुअली प्रॉब्लम क्या होती है सिंथेटिक पेरेंटिंग में, एक और मैं थ्योरी में जा रही हूँ जो निर्वाणा माँ में हम बहुत बात करते हैं. सिंथेटिक पेरेंट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू कॉज एंड इफेक्ट थ्योरी है. तो जब आप सिंथेटिक पेरेंटिंग करते हैं तो आप उसके इफेक्ट को टैकल करना चाहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, एक अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं, आप काम पे जा रहे हैं और आपका बच्चा रो रहा है क्योंकि वो नहीं चाहता मम्मा काम पे जाए. बहुत ऑब्वियस बात है. तो मोस्टली हमें क्या एडवाइस दिया जाता है, चुपचाप निकल जाओ जब वो देख ना रहा हो. तो दिस इज अ टिपिकल एग्जाम्पल ऑफ सिंथेटिक पेरेंटिंग. क्योंकि बच्चे का रोना प्रॉब्लम नहीं है, हम उसका रोना एड्रेस कर रहे हैं कि वो रोए ना और हम चुपचाप निकल जाए. बट अगर हम उसका रोना प्रॉब्लम नहीं है, वो क्यों रो रहा है, हम उस कॉज को एड्रेस नहीं कर रहे हैं.
क्योंकि हम आजकल अपने गट से नहीं, अगर आप गट से ऑर्गेनिक पेरेंटिंग में बिलीव करते हैं तो वो रो क्यों रहा है? क्योंकि वो इनसिक्योर है. ऑफकोर्स उसकी माँ एक सबसे बड़ा पिलर है उसकी लाइफ में, स्पेशली यंगर चिल्ड्रन में. 9 महीने 1 साल पे जब लोग मैटरनिटी लीव के बाद जाते हैं तो उसको वो रो रहा है आपको कम्युनिकेट करने के लिए कि मैं इनसिक्योर हूँ. तो आप उसकी इनसिक्योरिटी को एड्रेस ना करके उसके रोने को अगर एड्रेस करेंगे और चुपचाप निकल जाएंगे तो कभी भी आप उसके कॉज, रूट कॉज पे नहीं पहुंच पाएंगे. लेकिन अगर आप ऑर्गेनिक पेरेंटिंग कर रहे हैं, आपको पता होगा आपकी गट आपको गाइड करेगी और आपको कहेगा कि ठीक है, रो रहा है, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम. क्यों रो रहा है? क्योंकि वो इनसिक्योर है. तो सबसे पहले मैं अपने जो वर्किंग मदर्स का ये प्रॉब्लम है, मैं मैटरनिटी लीव पे गई हूँ वापस घर, वापस ऑफिस, मेरा बच्चा बहुत रोता है, एंड माय हार्ट ब्रेक्स. ऑफ कोर्स योर हार्ट ब्रेक्स व्हेन यू लीव अ क्राइंग चाइल्ड. मैं उनको ये कहती हूँ कि आप रोज अपने बच्चे को रात को ये बोलो, बेटा कल मम्मा ऑफिस जाएगी, शाम को आ जाएंगी. आपको लगता है कि 9 महीने के बच्चे को समझ नहीं आ रहा, बट उसको सब समझ आ रहा है. एक हफ्ता, 2 हफ्ता आप रोज उसको बोलो, कल मम्मा ऑफिस जाएगी, शाम को आएगी, कल मम्मा ऑफिस जाएगी, शाम को आएगी. मैक्सिमम 2 हफ्ते लगते हैं किसी भी बच्चे को ये समझने के लिए कि हाँ ठीक है, मम्मा वापस आ जाएगी. क्योंकि आप उसकी इनसिक्योरिटी आपने एड्रेस कर दिया, उसको ये समझ आ जाता है माँ जा रही है तो शाम को आ रही है. तो ये डिफरेंस होता है सिंथेटिक और ऑर्गेनिक पेरेंटिंग. राइट. एंड पेरेंट्स फिर प्रेशराइज भी करते हैं, ये बनो वो बनो उसके लिए. आई वॉन्ट टू आस्क यू, आप कितने साल, मतलब कितने छोटे बच्चों के पेरेंट्स को काउंसलिंग करती है? या सो माई आइडियाज ऑलवेज स्टार्ट अर्ली. तो मैं बिलो 10 ईयर्स के जिनके किड्स हैं उन, वो मैं क्लाइंट, मेरा क्लाइंट है. बिकॉज ऑफकोर्स अर्लियर यू स्टार्ट द बेटर द आउटकम्स. यू आर अ प्रोलिफिक राइटर ऑल्सो. आप अपनी राइटिंग्स के बारे में थोड़ा शेयर करिए. राइटिंग इज ऑलवेज बीन माय हॉबी. राइट. शुरू में जब मैं न्यूरो साइंस, आई टोल्ड यू मेरा बैकग्राउंड है, तो मैंने काफी साइंटिफिक पेपर्स लिखे हैं विच आर प्योरली साइंस, जो काफी अच्छे जर्नल्स जैसे नेचर है, बहुत लीडिंग साइंटिफिक जर्नल्स, उसमें मेरे पेपर्स पब्लिश हैं. बट दैट वाज प्योर साइंटिफिक राइटिंग. देन आई वेंट ऑन टू पॉपुलर साइंस, जो पॉपुलर लेमन टर्म्स में बेसिक साइंटिफिक आइडियाज को बांटना. बट मेरा मेन राइटिंग इज इन पेरेंटिंग. दो ऑल माई पेरेंटिंग लाइक आई टोल्ड यू आर बेस्ड ऑन साइंटिफिक मॉडल्स जो मैंने रिसर्च की है, पढ़ाई की है. बट ऑफकोर्स साइंस को हटाते हुए उसको मोर इंटरेस्टिंग एंड लेमन टाइप में बताते हुए आई राइट फॉर टाइम्स ऑफ इंडिया ब्लॉग्स. मैं इंडिया टूडे भी मेरा एक आर्टिकल अभी पब्लिश हुआ है, टेमिंग द टैंट्रम, अबाउट हाउ टू टेक टैंट्रम फॉर योर किड्स. एंड आई हैव माई ओन ब्लॉग निर्वाणा माँ. देन आई राइट फॉर, आई एम अ गेस्ट ब्लॉगर एट मोस्ट ऑफ द लीडिंग मदरिंग प्लेटफॉर्म्स लाइक मॉम्स प्रेसो हो गया, फर्स्ट क्राई हो गया. सो आई राइट ऑन पेरेंटिंग मोस्टली. आप निर्वाणा माँ, आपने बताया आपका ब्लॉग है, ये कब शुरू करा था और निर्वाणा माँ कैसे आया? हाँ, तो निर्वाणा माँ एक्चुअली शुरू में तो जब मेरी फर्स्ट बेटी हुई थी, पहले मेरा बच्चा हुआ था, तब मैंने शुरू किया था जस्ट क्योंकि राइटिंग से ना मेरे को थोड़ी क्लैरिटी मिलती थी. सबकी कोई ना कोई होती है ऐसी हॉबी. तो शुरू में वो बहुत ही छोटे छोटे आर्टिकल्स थे जस्ट टू टेक इट आउट ऑफ माय हेड एंड टू गेट सम क्लैरिटी. एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइज्ड ब्लॉग वो पिछले 2.5 साल से है और उसमें करीब 100 के आसपास काफी अर्बन पेरेंटिंग से रिलेटेड काफी आर्टिकल्स हैं. उसका रिस्पॉन्स काफी अच्छा है, लोगों को काफी पसंद आ रहे हैं वो ब्लॉग्स. हाउ डू यू गेट मदर्स टू see that they follow your advice? Yeah, हाँ, आजकल मदर्स एक्चुअली, मदर्स जो मेरे पास आती हैं, दे आर जनरली मेनी पर्सनल एंड सेंसिटिव क्वेश्चंस आल्सो. सो आपको डिफिकल्टी पड़ती है उनसे निकलवाने में? ये सबसे बड़ा इशू ये है कि आप लोगों को एक अपना इंटरनल इंट्रोस्पेक्शन कराना, वो बहुत बड़ा इश्यू है. क्योंकि कोई नहीं चाहता है स्पेशली ये देखना कि मेरे बच्चे के जो इश्यूज आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं हो सकता है मेरे से रिलेटेड हो. ये अगली ट्रूथ, बिटर ट्रूथ कोई नहीं सुनना चाहता. तो मैं यूजली ट्राई करती हूँ कि पहले कुछ सिटिंग्स में रीअश्योरेंस दूं मैं पेरेंट्स को कि जो आपके साथ प्रॉब्लम्स हो रही है वो सबके साथ हो रही है. तो ये रीअश्योरेंस जब उनको मिलती है और ये वो स्ट्रेस उनके ऊपर से हट जाता है, पेरेंटिंग का प्रेशर थोड़ा हट जाता है, फिर वो अपने आप ही ओपन अप होना शुरू कर देते हैं. एनी मैसेज टू द वुमन ऑफ टुडे?
जो वीमेन ऑफ टुडे है, एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल हैप्पी इंटरनेशनल वुमेन्स डे, 8 मार्च को वी आर सेलिब्रेटिंग वुमेन्स डे. तो यूजिंग द प्लेटफॉर्म आई वुड लाइक टू से कि आजकल जो वीमेन है, आई थिंक यू शुड रियली थिंक ऑफ व्हाट फेमिनिज्म मीन्स टू यू, एंड यू शुड टीच बोथ योर सन्स एंड योर डॉटर्स अबाउट व्हाट फेमिनिज्म इज. मेरे को पर्सनली लगता है आजकल फेमिनिज्म थोड़ा सा उस डायरेक्शन में जा रहा है कि हम आदमी बन के दिखाएं. फेमिनिज्म वो नहीं है. फेमिनिज्म इज नॉट बीइंग अशेम्ड ऑफ योर यूट्रस. फेमिनिज्म इज सेलिब्रेटिंग योर यूट्रस. बहुत सही बोला आपने. थैंक यू सो मच फॉर स्पेयरिंग योर टाइम विद रेडियो द्वारका. थैंक यू स्वाति.